माँ बाप का सहारा तो बुढ़ापे में बच्चे ही बनते हैं, लेकिन आज हम तवारीखी जिले अनंतनाग के ब्रैकपुरा इलाके की बात करेंगे, जहाँ पे एक उम्र रसीदा औरत 100 साल जिसकी एज है, वो अपने 2 नाबीना बच्चों का सहारा बनी है। इसके जो 2 बच्चे हैं जो नाबीना है, उनकी आंखों की जो रोशनी है वो बचपन से ही नहीं है। इस माँ का यही कहना है कि मेरे घर में तो चूल्हा जलता है, लेकिन कभी 2 दिन के बाद और कभी 3 दिन के बाद में, लेकिन यहाँ पे कुछ उल्टा है। माँ अपने 2 नाबीना बच्चों का सहारा है। और इस माँ का यही कहना है कि अगर मैं मरी मेरे बच्चों का क्या होगा। मैं क्यों 40 वरी मैं पेत्रावन नोटवान बेन को कहीं बेन कार बे नमाज सजदा पढ़न बे क्या करो ये मैं जुल्म रनन ते यम साथ इंसान बड़ गोब छ ना गसन तो करन पार्क के दोद मैच गुमत वरी मन छ बनिस मैं क्यों यम फेरत यम बुद का कहीं बेशे मैं नोटवान पेत्रावन बे क्या करब मैं तो पान पान तुम कन आवार छना बे क्या करो अमनिश न जमींदारी लायक न कुन लायक तो ये पावर रन अक दो बे दो पकन कर सा मे कोर न कंस मनिश कर सोच क्या ये ना सिर्फ कोर इथे लगन फाग क्या करो वो खुदायस इख्तियार बे कस वनो वन पन्नस खुदायस क्या सलिम मनश अरब दिस दारित यम हे कंस पालत मे वर छोट सवाल ये मे कर्म तंदिस दानस थप मे खबर क्या कोर्मुत मगर बह रोजस यमन पथ ये कौन बारी है चीज क्या करो। ये सवालिया निशान बनता है हुकूमत की तरफ से, हुकूमत की ओर, कि जो नाबीना बच्चे हैं और इस मार्ग पे कि इनके लिए ये कौन से इकदाम उठाएंगी। और जो यहाँ पे ट्रस्ट चल रहे हैं कश्मीर में, जो हर हमेशा यही बैनर लगा के घूमते हैं हर किसी गाँव में कि यतीमों, बेवाओं और गरीबों की मदद की जाएगी, लेकिन इस माँ का ये भी कहना है कि अभी तक कोई मेरे पास नहीं आया।